सूखे जंगल में एक नन्हा सा सूरजमुखी का बीज तेज हवा के साथ उड़ता हुआ जमीन पर आ गिरा। सूरज की तेज करने और गर्म रीत उसे झलसा रही थी। इतने में रोज वहां से एक शेर का बच्चा गुजरता था। वो रोज अपने छोटे मुन्ना से पानी लाकर बीज के पास गिरा देता ताकि मिट्टी नम रहे। वक्त गुजरता गया और वो नन्हा बीज आहिस्ता आहिस्ता खूबसूरत सूरजमुखी के लंबे पौधे में बदल गया। उसके रोशन पीले फूल सूरज की तरफ देखकर मुस्कुराते थे। पौधे की छांव में छोटे जानवर आराम करते और परिंदे उसके गर्द खुशी से उड़ते। शेर का बच्चा भी रोज उसी पौधे के पास बैठकर खेलता और सुकून महसूस करता। फिर एक दिन तेज आंधी आई और वो सूरजमुखी का पौधा टूटकर जमीन पर गिर गया। पौधा टूटते ही शेर का बच्चा बहुत उदास हो गया। कई दिन वहां बैठा रोता रहा, लेकिन कुछ महीनों बाद इसी जगह से एक नया सूरजमुखी का नन्हा पौधा दोबारा उगाया। ये देखकर शेर का बच्चा खुशी से उछलने लगा और रोज उसे पानी पिलाने लगा। मगर कुछ देर बाद वो फिर रो पड़ा, क्योंकि किसी ने अब भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था। सूखे जंगल में एक नन्हा सा सूरजमुखी का बीज तेज हवा के साथ उड़ता हुआ जमीन पर आ गिरा। सूरज की तेज करने और गर्म रीत उसे झलसा रही थी। इतने में रोज वहां से एक शेर का बच्चा गुजरता था। वो रोज अपने छोटे मुन्ना से पानी लाकर बीज के पास गिरा देता ताकि मिट्टी नम रहे। वक्त गुजरता गया और वो नन्हा बीज आहिस्ता आहिस्ता खूबसूरत सूरजमुखी के लंबे पौधे में बदल गया। उसके रोशन पीले फूल सूरज की तरफ देखकर मुस्कुराते थे। पौधे की छांव में छोटे जानवर आराम करते और परिंदे उसके गर्द खुशी से उड़ते। शेर का बच्चा भी रोज उसी पौधे के पास बैठकर खेलता और सुकून महसूस करता। फिर एक दिन तेज आंधी आई और वो सूरजमुखी का पौधा टूटकर जमीन पर गिर गया। पौधा टूटते ही शेर का बच्चा बहुत उदास हो गया। कई दिन वहां बैठा रोता रहा, लेकिन कुछ महीनों बाद इसी जगह से एक नया सूरजमुखी का नन्हा पौधा दोबारा उगाया। ये देखकर शेर का बच्चा खुशी से उछलने लगा और रोज उसे पानी पिलाने लगा। मगर कुछ देर बाद वो फिर रो पड़ा, क्योंकि किसी ने अब भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।